जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम। दोस्तों, जय सन्यासी बाबा की। दोस्तों, जो भी ये वीडियो देख रहा है वह पैसा गिनते गिनते थक जाओगे। पैसों की कमी बिल्कुल नहीं होगी। चलिए आपको बताते हैं वो कौन से उपाय हैं जो तांत्रिक टोटके में अपने दोस्तों करते हैं। आप ये उपाय करते हैं दोस्तों तो धन समस्या की जो भी कमी है वो दूर हो जाएगी, कभी कमी नहीं होती है। तो पूज्य गुरु जी की कथा को सुनकर मैं उपाय को बताने का पूरा प्रयास करूंगी दोस्तों, और बिल्कुल कोशिश करूंगी मैं आपको समझा सकूं, और एक एक करके मैं उपाय बताऊंगी। पर आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आप हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दे जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम। साथ में वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, दोस्तों में शेयर कर ले, ताकि जो भी आपकी मनोकामना है बागेश्वर धाम सरकार की कृपा से शीघ्र पूरी हो जाए। दोस्तों, आप तो जानते ही होंगे घर के हर किचन में बहुत सारे मसाले होते हैं जो काफी महत्वपूर्ण होते हैं। खाने के लिए भी ये जरूरी है और सेहत के लिए भी काफी फायदेमंद माना जाता है। साथ ही साथ घर की समस्याओं का भी ये उपाय करता है। तो जो मैं उपाय आज की वीडियो में बताने जा रही हूँ वो हर किचन में होता है और हर महिला इसे इस्तेमाल भी करती है। चलिए दोस्तों, बताती हूँ कि कैसे करना है। कई ऐसे मसाले हैं जिनको करने से व्यक्ति धनवान हो जाता है। दोस्तों, काली मिर्च का ये उपाय करती हैं तो धनवान आप बन सकती हैं। भोजन में दोस्तों डालने से दोस्तों भोजन स्वादिष्ट बन जाता है, और यदि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इसके प्रयोग और उपाय किए जाते हैं तो इससे लाभ बहुत मिलता है। ये काफी लाभकारी माना जाता है। यदि इसे सही समय सही मुहूर्त पर इसका प्रयोग करते हैं तो जल्द ही धन का लाभ प्राप्त होता है। तो चलिए दोस्तों, एक एक उपाय मैं आपको बताती जाऊंगी और उपायों को ध्यान से देखिए और सुनिए। अगर आप इस वीडियो को दोस्तों आधा अधूरा ज्ञान रखते हैं तो बिल्कुल खतरनाक होगा आपके लिए, इसलिए पूरी जानकारी को आप सुने, देखें और अंत तक जरूर बने रहे वीडियो के, तभी ये उपाय जाकर आप कर सकते हैं। तो पहले आपको उपाय को देखना है, सुनना है, समझना है कि कैसे करना है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आपको उपाय बता देती हूँ कि कौन सा पहला उपाय है। दोस्तों, यदि आपके काम बनते बनते बिगड़ जा रहे हैं, लाख कोशिश के बावजूद वो काम सफल नहीं हो पा रहे हैं, तो आप क्या करें? इसके लिए घर से जब भी आप निकलते हैं दोस्तों, तो निकलते समय कोई काम करने के लिए आप जा रहे हैं बाहर, तो घर के मुख्य द्वार पर थोड़ी सी बस काली मिर्च आपको रख देना है। ठीक है दोस्तों, मिर्च पर आपको क्या करना है, काली मिर्च पर पैर रखकर घर से बाहर निकलना है। जो घर का मुख्य द्वार है जहाँ पर काली मिर्च रखा है, वहीं पर आपको उसी के ऊपर आपको पैर रखना है। ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी। जो भी काम करने आप जा रहे हैं उस पर पैर रखकर ही जाए। 100% आपका काम दोस्तों बन जाएगा। तो आप ये उपाय अवश्य करिएगा। यदि कार्य नहीं बन पा रहा है तो चलिए दोस्तों अगला उपाय भी बता देते हैं। यदि शनि की महादशा आपके ऊपर है, 7.5 अड़ैया है, बहुत सारे लोग जिनकी कुंडली में शनि का ग्रह दोष लग जाता है, तो दोस्तों आप कहीं पर भी जाते हैं, किसी भी काम में आपको सफलता नहीं मिल पाती है, पैसे नहीं मिलते हैं, तो दोस्तों काली मिर्च को शनि ग्रह का कारक माना जाता है। आपकी कुंडली में जो शनि दोष है वो दूर हो जाएगा। इसके लिए कैसे उपाय करना है ध्यान से सुनिए। एक काला कपड़ा ले, इसके बाद 7 काली मिर्च के दाने ले लें। 7 काली मिर्च लेने के बाद आपको 1 रुपए का सिक्का ले लेना है, चाहे 2 का ही सिक्का ले लें। और इसकी आप क्या करें, सारी चीज़ों को एक पोटली बना लें, और आपको मंदिर में, आपके घर के पास कोई मंदिर है, आप वहाँ चले जाइए और इसे रख दें। इस उपाय से शनि दोष से मुक्ति मिलती है। घर में खुशहाली आएगी दोस्तों। शनि दोष से भी मुक्ति मिलती है, शनि दोष से मुक्ति मिलती है। माता लक्ष्मी की कृपा आप सभी पर बनी रहती है। तो इतना तो समझ आ गया होगा दोस्तों, उम्मीद है आपको। तो चलिए दोस्तों अगला उपाय भी जान लेते हैं क्या है, कैसे करना है। दोस्तों आपका पैसा
हाथों से दोस्तों बच नहीं पा रहा है, धन की हानि हो रही है, घर में पैसे नहीं टिक रहे हैं, तो ये उपाय आपको अवश्य कर लेने चाहिए। यहाँ पर अगर धन व्यर्थ में खर्च होता है और इसे बचाने के लिए आप क्या करेंगे दोस्तों, 5 काली मिर्च के दाने लेने हैं आपको और लेकर आप इसे अपने ऊपर सिर पर से 7 बार घुमाना है। फिर काली मिर्च से ही घुमाना है, इतना ध्यान रखिएगा दोस्तों। अब इसको ले जाकर किसी चौराहे पर आप खड़े हो जाइए, बीचों बीच चौराहे पर, चारों दिशाओं में आपको इसे फेंक देना है। इस उपाय से घर में होने वाली जो धन की हानि है आप उससे बच सकते हैं। आपका धन दोस्तों घर में और हाथों में टिकने लगेगा, तो साथ ही साथ धन आने के मार्ग भी घर में खुल जाएंगे दोस्तों। घर में धन का आगमन होने लगता है। अगला उपाय साथी दोस्तों जान लेते हैं। ये उपाय दोस्तों हर बच्चा कर सकता है। जो लोग सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, नौकरी नहीं मिल पाती है, नौकरी मिलना आजकल दोस्तों बहुत ही कठिन हो गया है, तो ये उपाय अवश्य करके देखना चाहिए उन लोगों को जो नौकरी की तैयारी कर रहे हैं। आपको अच्छी नौकरी अवश्य मिलेगी इस उपाय से दोस्तों। ये उपाय आपको मंगलवार को करना है। घर के बाहर पूर्व दिशा की ओर मुख करके आपको खड़ा हो जाना है। काली मिर्च ले लीजिए और अपने इष्ट देव का दोस्तों ध्यान करें, अपनी सफलता की कामना करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो जल्द ही आपको नौकरी मिलेगी। साथ ही माँ लक्ष्मी की कृपा आप सभी पर बनी रहती है। दोस्तों आजकल के समय में हर किसी के पास पैसे की परेशानी रहती है, घर में आगमन नहीं है पैसे की, घर को कैसे चलाया जाए, आखिर में इसका क्या उपाय किया जाए, तो आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। यदि धन प्राप्ति के लिए आप ये उपाय करते हैं तो आपको बहुत लाभ होगा। कैसे करना है दोस्तों, यदि घर की स्थिति बिल्कुल ठीक नहीं है, आप इसे ठीक करना चाहते हैं, तो काली मिर्च ले लें और एक मिट्टी का दीपक ले लें। अब क्या करना है, दीपक को जला दीजिए, काली मिर्च को थोड़ा सा 4 या 5 दाने काली मिर्च को लेकर आप उसमें डालकर जला दें। उसके बाद घर के कोने में ही इसे रखें, घर के कोने में रखकर ही जलाएं दोस्तों। इस उपाय से धन की कमी नहीं होगी, माँ लक्ष्मी का घर में वास होगा, साथ ही नजर दोष दूर होगा। तो ये उपाय जरूर करें दोस्तों। यदि घर की आर्थिक स्थिति खराब है तो अगला उपाय बताते हैं, इसे भी ध्यान से समझ लें। अक्सर घर में किसी न किसी को नजर दोष लग ही जाता है, बच्चों को, बूढ़ों को, बड़ों को। घर में छोटे बच्चे हैं, उन्हें अक्सर नजर दोष लगती है, वो रोते हैं, चिल्लाते हैं और आप भी चिड़चिड़ा जाती हैं कि क्या करें। ऐसे में आप क्या करते हैं कि लाल मिर्च से नजर उतार देती हैं। अक्सर महिलाएं यही उपाय करती हैं। अगर आपके घर में भी ये नजर दोष किसी को लगा है तो ये उपाय जरूर करें। तो दोस्तों शाम के समय काले कपड़े ले लें, छोटा सा, उसमें 3 काली मिर्च रख लें और 1 रुपया का सिक्का रखकर घर के बाहर पीपल के पेड़ के पास रख दे जाकर, लेकिन इसकी पोटली जरूर बनाइएगा। ये सारी चीजों को रखकर पोटली बनाकर तभी पीपल के पेड़ के पास रखिएगा। इस उपाय से नजर दोष दूर हो जाता है दोस्तों। तो ये उपाय अवश्य करना चाहिए आपको। अगला उपाय भी चलिए दोस्तों जान लीजिए। धन के लिए तिजोरी में रखे दोस्तों काली मिर्च, घर में धन की कभी कमी नहीं होगी। यह उपाय अवश्य करके आपको जीवन में अपने धन से जो भी समस्या है दूर करना चाहिए। अपनी तिजोरी में 7 काली मिर्च बांधकर पोटली में रखना है। लाल कपड़े में चाहे काले कपड़े में, लाल कपड़ा लेते हैं तो उत्तम माना जाएगा, और साथ में एक सिक्का भी रख लेते हैं। दोस्तों इस उपाय से घर में धन का आगमन शुरू हो जाता है। इस उपाय से दोस्तों आपको धन का लाभ अवश्य होता है। यहाँ पर हमने दोस्तों 8 उपाय बताए हैं। जो भी उपाय आपको अच्छा लगे वह उपाय अवश्य कर लीजिएगा। यदि पूज्य गुरु जी के उपाय आप सभी को पसंद आए हैं तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि आप बागेश्वर धाम सरकार का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप में आप अपने दोस्तों मित्रों में जरूर इसे शेयर करें, ताकि अन्य लोगों को इसकी जानकारी दोस्तों प्राप्त हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय श्री राम, जय बागेश्वर।